हर साल हर साल से मैं शाम को ही आके लपेट जाता हूँ। मतलब कोई भी लपेट जाता है मेरे को। हर साल ऐसा ही होता है कि मैं सुबह से बिना कलर के रहता हूँ और शाम तक मेरा ये हाल हो जाता है। सुबह से लेकर शाम तक मैं बचा रहूंगा और शाम होते होते बस ये हाल होने का मेरे को हमेशा डर लगा रहता है। और ये हाल मेरा हो भी जाता है और कोई ना कोई लपट जाता है। तो दोस्तों ये सब तो बस एक मजाक था, चलता रहेगा, या ये सब तो हर साल चलता रहता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि एक इन्वर्टर फैन के बारे में, जो कि ये काफी कमाल का है। और ये जो फैन है ये काफी आपके मददगार हो सकता है। तो ये फैन आपके कब काम आएगा? जब आपके घर में कभी लाइट चली जाती है, अगर आपके घर में इन्वर्टर नहीं लगा हुआ है, या कहीं ऐसे शहर में जहाँ ज्यादा लाइट जाती है, और ये वैसे शहर में आपको ये काम आएगा ये फैन। और ये फैन की खासियत है कि ये 10 घंटे का बैकअप दे देता है। और ये फैन अभी भी कुछ थोड़ा सा ट्रेंड में आ रहा है, जैसे जैसे गर्मियां बढ़ती जा रही है। दोस्तों मैं सोच रहा हूँ कि ये फैन मैं ऑर्डर कर लूँ, लेकिन मेरे पास जरूरत है नहीं, क्योंकि मेरे घर में इन्वर्टर लगा हुआ है। तो इस वजह से मुझे नहीं बाय करना पड़ेगा। तो अगर ये मेरे पास इन्वर्टर नहीं होता तो मैं इसे जरूर बाय करता इस फैन को। तो चलिए दोस्तों ज्यादा बातचीत नहीं करते हैं और आपको दिखाते हैं फैन ये कौन सा है, और ये आपको कहाँ मिलेगा और कितने का मिलेगा, और क्या क्या इसकी स्पेसिफिकेशंस है, और क्या क्या इसके फायदे हैं, और जो भी होगा इस फैन के अंदर वो भी हम आपको इसके साथ साथ दिखा देंगे। चलिए चलते हैं अपने डैशबोर्ड स्क्रीन पे। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं कुमार शर्मा और आप देख रहे हैं यू आर रियल कंज्यूमर। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो हम आ गए अपने पीसी पर और चलो मैं आपको दिखा देता हूँ ये कौन सा फ़ैन है। और मैं इसको बस सर्च कर लेता हूँ। ये अमेजोन पे मुझे मिला था तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये जो कंपनी है ये एक एलईडी लाइट और फैंस, कई सारे टेबल फैंस, सीलिंग फैंस, सारी चीज़ें बनाती है। और इसमें कई सारे इन्वर्टर लाइट, इन्वर्टर फैंस भी होते हैं। तो मैं आज आपको इन्वर्टर फैंस के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये रहा इसका इमेज। क्योंकि यहाँ पे देखो, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है इन्वर्टर फैन अप टू 10 आवर्स बैकअप। ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इन्वर्टर टेबल फैन लिखा हुआ है। और यहाँ पर वन ईयर की वारंटी दी गई है। इसके जो फीचर्स के बारे में बात कर लेंगे तो इसमें एरोडायनामिक डिजाइनेबल ब्लेड है, हाई एयर डिलीवरी ये करता है, हाई स्पीड डीसी मोटर, इसमें जो जो मोटर लगी पड़ी है वो इसमें डीसी मोटर लगी पड़ी है। और डायरेक्ट सोलर चार्जिंग ऑप्शन भी दिया गया है इसमें, और फुल चार्जर इंडिकेटर भी दिया गया है। तो कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशन जो कि दी गई है आप पढ़ सकते हो। तो यहाँ पे भी वही सब चीज़ें डिटेल्स में दी गई है। जो प्राइस की बात कर ली जाए तो यहाँ पे आपको दिखा रखा है 3,500 तक के आसपास। आपको ये फ़ैन अगर पसंद आया हो तो आप इसको ले सकते हैं, नहीं पसंद आया तो कोई बात नहीं। वैसे ये फ़ैन काफ़ी अच्छा लगा है मुझे भी पर्सनली। मेरे को इसकी ज़रूरत होती है तो मैं इसे ज़रूर परचेज़ करता। इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा देखने को, वहाँ से इसको परचेज़ कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। और अब आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।